शोएब और आप देख रहे हैं एमएमबी ऑटोमोबाइल। दोस्तों आज मैं लाया हूं बाइक से रिलेटेड एक नया वीडियो। स्प्लेंडर प्लस का ड्रम प्लेट कैसे कंप्लीट करें। चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करें और देखें। चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले हम केम बुश उठाएंगे, इसमें थोड़ा ग्रीस लगा देंगे, ड्रम के अंदर इसको बिल्ड कर देंगे। दोस्तों आप ये वाला पॉइंट देख रहे हैं, इसमें पॉइंट बना है, इसको मैं इस तरफ कर देंगे हल्का। ये पॉइंट इस तरफ रहेगा, सामने की तरफ। दोस्तों ये स्टैंड प्लस का रियर ब्रेक शो है। दोस्तों आप देख सकते हैं हीरो का जीनियन है, इसका 290 रुपीज़ MRP है। पैकिंग फाड़ लेते हैं। तो इसमें स्प्रिंग लगाएंगे। तो स्प्रिंग बड़ी आसानी से लग जाता है इसमें। स्प्रिंग वाला कट वाला भाग ऊपर की तरफ रहेगा। फिर दोस्तों ये दोनों तरफ से खींचते हुए ऐसे फिट कर देंगे। ये अपनी जगह पे फिक्स बैठ चुका है। अब दोस्तों इसमें लेदर कॉलर उठाएंगे, इसको इसमें फिट कर देंगे। इसके बाद एडजस्टिंग पत्ती होती है, इसमें भी एक पॉइंट का निशान बना होता है। ये पॉइंट और ये पॉइंट उनको यहाँ मिलाना होगा इसे। ये दोस्तों ये पॉइंट का निशान आप देख सकते हैं, और इसमें एक ये पॉइंट है, दोनों मिला के आपस में। दोस्तों ये केम ब्रेक के अनुसार आप आगे पीछे कर सकते हैं। दोस्तों इसमें थोड़ा सा चोट मारना पड़ेगा तभी ये बैठेगा अंदर। 10 नंबर नट और बोल्ट की मदद से इसे टाइट कर देंगे। 10 नंबर नट बोल्ट लगेगा। 10 नंबर टी पाना और 10 नंबर इंच की मदद से इसे टाइट कर देंगे। स्प्रिंग में थोड़ा ग्रीस लगा देंगे। इसके बाद लेदर में हल्का फिनिशिंग करने के लिए उसमें लेदर में हल्का फिनिशिंग लाने के लिए, ब्रेक अच्छी लगने के लिए थोड़ा रेगमाल मारेंगे नॉर्मल, जिससे ब्रेक अच्छी लगेगी। दोस्तों ये टेम्पलेट कंप्लीट हो गए है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। जय हिंद।